समाचार पत्रों में और मीडिया के माध्यम से भी अवगत किया है कि एक कफ सिरप है जो तमिलनाडु में किसी फैक्ट्री में बनाया गया है और उससे कुछ राज्यों में डेथ की सूचना मिली है। हम भी पब्लिक से अपील करते हैं कि इस प्रकार की कफ सिरप का कोई उपयोग नहीं करे, हमेशा प्रशिक्षित डॉक्टर के पास जाए, उनसे इलाज करवाए, जांच करवाए, उनकी लिखित दवाई का ही उपयोग करें। सर उज्जैन में क्या मेडिकल क्या? हमने उज्जैन के मेडिकल वालों को सभी को सूचित कर दिया है कि इस गुप्त ब्रांड का कोई भी सिरप है ना बेचे, और अगर कोई भी दवाई अगर काउंटर सेलिंग के लिए आता है कोई मरीज तो पहले पहले उससे बताए कि डॉक्टर के पास जाओ, जांच कराए, डॉक्टर लिखे उसके बाद ही हम देंगे दवाई।